सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं पैरासीटामोल, फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनामाइन मैलेट सस्पेंशन। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 50 रुपये। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप में आपको पैरासीटामोल 250 mg, फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg तथा क्लोरफेनामाइन मैलेट 2 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में। इस सिरप का ब्रांड नेम है कोकोल्ड सस्पेंशन। यह सिरप कोरोना कंपनी द्वारा बनाया गया बहुत ही अच्छा सर्दी खांसी बुखार का सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में सर्दी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। आँख या नाक से पानी गिरता हो उसमें इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। मौसम चेंज होने के दौरान होने वाले सर्दी खांसी जुखाम बुखार में इस सिरप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। सिर दर्द करता हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। नाक या कान में सनसनाहट हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से करते हैं। इस सिरप को हम अपने बच्चों में 10 से 15 mg प्रति kg के हिसाब से देते हैं और बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। थकान लग सकता है, नींद लग सकता है, आँख आ सकता है, सिर दर्द करने लगता है, कब्ज हो सकती है, बेचैनी हो सकती है, उल्टी या मतली हो सकता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, घबराहट होता हो, दवा का रिएक्शन होता हो, गुर्दे की बीमारी हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।